तो गाइस किसी के गांड में कीड़ा खा रहा था, इसलिए मेरे पाइप को इस तरह से काटा है किसी ने। देखो, देख सकते हो, ये कोई गलती से हुई हुई गलती नहीं है, ये किसी ने जानबूझ के किया है। देखो, पता नहीं किसके जलन हो रही है मेरे काम से, पता नहीं कौन है, लेकिन जो भी है मैं उसको कहना चाहूँगा, भैया ये तुमने बहुत अच्छा काम किया है। ठीक है, ऐसे ही करते रहो, बल जो जल्दी सक्सेस हो जाओगे तुम। ठीक है ना, ऐसे काम करके बहुत जल्दी सक्सेस हो जाओगे।